व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट द कस्टमर कार्ड क्राइटेरिया, तो रिस्कीनेस नंबर वन है। अब जो दूसरा कंपोनेंट है इसका, वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, और वो है कार्ड यूजर टाइप। जो हमारा यूजर है वो किस टाइप का यूजर है, जो हमारा कस्टमर है। क्योंकि दो टाइप के कस्टमर होते हैं, एक होता है ट्रांजैक्टर। ट्रांजैक्टर कौन सा कस्टमर होता है, जो कि कम प्रॉफिट देता है, क्योंकि वो क्या करता है, हर महीने कार्ड से कुछ खर्च करता है और उसको भर देता है, तो बैंक का कुछ ज्यादा फायदा नहीं होता। बैंक के लिए फायदेमंद कौन है, बैंक के लिए फायदेमंद है रिवॉल्वर। रिवॉल्वर किसको कहते हैं, उस टाइप के कस्टमर को जो बेसिकली कॉन्स्टेंटली हर महीने कुछ ना कुछ अमाउंट छोड़ देता है, मिनिमम पे कर देता है, फिर अगले महीने थोड़ी इंटरेस्ट इनकम देता है, लेट पेमेंट फीस देता है, वो सारी चीजें देता है। तो बैंक ये भी चेक करता है ओवरऑल कि कस्टमर जो है वो इनमें से कौन सा वाला है। बैंक के लिए हमेशा ये वाले कस्टमर प्रेफरेबल होते हैं।